وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد. لدعاني صحابي كرام رضي الله عنهم تذكرہ قرآن کریم نے فرمایا اور سورہ فتح میں حدیبیہ کے مسئلے کا ذکر کیا اور جو کردار دونوں طرف سے رہا اللہ اس پہ بھی آیات نازل فرمائیں اور حدیبیہ کا معاہدہ لکھا گیا آٹھ آدمی اس پہ گواہ بنے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابوبکر عمر علی عبدالرحمن بن عوف اور محمود بن مسلمہ اور عبداللہ بن سہیل رضی اللہ عنہ کو دستخط کریں اور کفار مکہ کی طرف سے مکرس نے دستخط کیے. معاہدے کی جب تکمیل ہوئی اور کفار مکہ واپس لوٹے واپس چلے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اٹھو اور قربانیاں کرو اور اپنے سر کو منڈاؤ. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بیٹھے ہوئے تھے اور وہ اسی حال میں رہے اور شدید دکھ کی کیفیت میں تھے اور جو جانور وہ ساتھ لائے تھے 70-80 جانور اونٹ تھے انہوں نے ان کو حرم کی طرف دھکیلا تاکہ کوئی صورت ایسی بنے کہ ہم اللہ کے گھر میں پہنچیں. مشرکین مکہ سامنے کھڑے تھے اور انہوں نے ان جانوروں کو واپس دھکیلا مسلمانوں کی طرف اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے اور آپ اپنے خیمے میں داخل ہوئے اور المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا وہاں پر تھی اور آپ نے کہا ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے ام سلمہ, میں نے ان سے کہا ہے کہ اٹھو اور قربانی کرو اور اپنے سر کو منڈاؤ اور تم دیکھتی ہو کہ یہ سب کے سب میرے کہنے کے باوجود بیٹھے ہوئے ہیں. تو ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کیا تحب ذلک, اللہ کے رسول آپ کا واقعی یہ ارادہ ہے کہ لوگ نہر کریں قربانی کریں اور اس کے بعد اپنے سر کو منڈا دیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل میرا یہ ارادہ ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آدمی اگر گھر کی عورتوں سے بی بی سے کسی معاملے میں مشورہ کرے تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اور انہوں نے بہت عمدہ مشورہ دیا. صحابہ رضی اللہ عنہم کیوں بیٹھے ہوئے تھے؟ وہ اس انتظار میں تھے کہ کچھ پتا نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بڑی نازل ہو جائے اور اللہ کا حکم آ جائے کہ حدیبیہ کا سارا معاہدہ منسوخ ہے اور جو کچھ آپ نے کیا ہے اس کو ختم اور لڑائی کی اجازت ہو جائے تو پھر ہم خدا کے گھر تک پہنچے اور جو ہو سو ہو گئے. لیکن ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے جو مشورہ دیا بہترین بات ہونے کے لیے اللہ کے رسول کسی کو مت دیکھیں اور آپ باہر تشریف لے جائیں اور جا کر آپ اپنا سر منڈائیں دیکھیں کیا ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ نے فراش ابن امیہ کو آواز دی اور آپ نے فرمایا فراش آؤ اور میرے بال موند. فراش رضی اللہ عنہ بڑے اکثر رضی اللہ عنہ کو جو انتظار تھا بڑی کا اور جس غم میں وہ تھے اس پہ باہر آئے اور انہوں نے ایک دوسرے کے سر کے بعد بانٹنا شروع کیے اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کہتے ہیں پھر تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہو گئے کہ لگتا تھا کہ ایک دوسرے کو شاید قتل کرنے لگے ہیں. کیا کرنے لگے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل میں تاخیر نہ ہو جائے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ کہا آپ رحم اللہ اللہ ان لوگوں پر رحم فرما
जो इस घर की ज़ियारत के लिए आए और अपने सारे सर के बाल निकाल सहाबा रज़ी अल्लाह में कुरान जो कहता है अल्लाह ने कहा कि तुम में से कुछ लोग जाएंगे तुम लोग जब जाओगे हरम में तो तुम में से कुछ लोग होंगे जो सर के बाल कटाने वाले होंगे और कुछ होंगे जो मुंडाने वाले होंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा जो फरमाया तो लोग चुप हो गए सुनने लगे और फिर उसने साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा कहा कि ऐ जो भी इस परवरदिगार को भी इस घर के लिए आए ज़ियारत के लिए रहम फरमा उन लोगों पर जिन्होंने सर के बाल मुंडा दिए और सहाबा रज़ी अल्लाह जिन्होंने हिजामत करवाई थी कटवाए थे उनका अल्लाह के रसूल फरमाए मुफस्सरीन वो लोग काम है जो अपने सर के बाल कटवाते हैं और मुंडाते हैं फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरी मर्तबा दुआ दी कि जो सर के सारे बाल कटवाते हैं और चौथी मर्तबा जब सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हु जो दिलाई तो अहवाल मुफस्सरीन और उन पर भी हो ही जाए इससे पता चलता है कि जो शख्स भी हज और उमरे के लिए जाए अगर उस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहमत की दुआ लेना चाहता है तो उसे चाहिए कि ये कर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापसी का आज़म फरमाया और तीन दिन हुदैबिया में फिर मसीद रुके और उसके बाद आप मदीना मुनव्वरा लौट गए सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के किरदार के बाद भी हमें वाकयात नजर आता है लेकिन गालिबन मुनासिब ये होगा कि हुदैबिया की बात को पूरा कर लें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौटे और 10 साल के लिए पूरा अमन हो गया कि कुरैश कभी भी अब हजरत रिसालत बना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं लड़ेंगे और आपने जाकर मदीना मुनव्वरा में पहला काम ये किया कि आपने पूरे जितने भी बादशाह को जो बात किए और जितने भी कबाइल थे उनको खत लिखवाना शुरू किए हत्ता कि उस साल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 300 से ज्यादा खत लिखवाए हैं तबरान निसाब में कई एक हुदूद की नकल है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया आदमी पैमाने पर इस्लाम में ये दावत देना शुरू की और उसका नतीजा ये निकला सुलह हुदैबिया के बाद कि कहां सुलह हुदैबिया में 1500 मुसलमान थे और इन 2 सालों में देखते ही देखते उनकी तादाद 10,000 से बढ़ी और फिर आखिरी हज जो है फतह मक्का में 10,000 और यही वो 10,000 हैं जिनकी तौरात में अल्लाह ने विशन हुई फरमाई थी अल्लाह ने कहा जब वो एक पाक जमात के साथ 10,000 अफराद के साथ अपनी बस्ती में आएगा तो यही वाकया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिसकी विशन हुई तौरात में लिखी गई चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में पहुंचे और आपने लोगों को वापस लौटा दिया था और अब इस मुआहदे पर अमल शुरू हुआ हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि जब आप जा रहे थे तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिस तरह बातचीत की थी उस पे नाज़िम था और एक रात जाते जाते आपने कहा उमर तो मेरी तस्बीह हुई मैं हाजिर हुआ था और खुश थे और आपने फरमाया उमर अल्लाह ने आयात नाज़िल की हैं और अल्लाह ने कहा इन्ना फतहना मुबीना हमने आपको बिल्कुल खुली हुई फतह अहल मक्का में नसीब फरमा दी और अल्लाह ने सारी आयात नाज़िल की थी आपने पढ़ के सुनाई सैयद उमर से अल्लाह कहते मुझे नहीं समझ आया कि कौन सी फतह हुई हम तो दब के मुशरिकीन मक्का के अपने फैसलों के मुताबिक सुना करके आए हैं इसमें कौन सी फतह हुई लेकिन मैं चुप हत्ता के मदीना मुनव्वरा पहुंचे और मदीना मुनव्वरा में जैसे जिंदगी थी शुरू हो गई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतूत लिखवाने लगे और एक दिन आप मस्जिद में तशरीफ लाए और आपने देखा हजरत उतबा रजी अल्लाह अन्हु अबू बसीर के नाम से उनका आता है तारीख में लेकिन असल नाम उनका उतबा था तो उतबा रजी अल्लाह अन्हु आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज से पहले उन्हें देखा मस्जिद में दाखिल हुए और आपने फरमाया ऐसा शख्स है जिस पे शदीद खौफ मुसल्लत है इसको क्या हो गया है और नमाज के बाद अबू बसीर रजी अल्लाह ने अर्ज किया उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मैं मक्का से भाग के आया हूं और उन पर ये मसालिम हुए हैं और ये चीजें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखो भाई हमने उनके साथ मुआहदा किया है और मैं हर किस मुआहदे को तोड़ने वाला नहीं हूं तो
वापस चले जाओ और अल्लाह पाक ये कोई सूरत पैदा करेगा। अबू बसीर रजी अल्लाह ने कहा कि रसूल अल्लाह मुझे वापस देते भेजते हैं और मेरा दीन खतरे में पड़ जाएगा, मैं मुर्तद हो सकता हूँ। रात उनकी ये थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे और आपने कहा जाओ और मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि खुदा तुम्हारे लिए कोई सूरत पैदा करेगा। तभी ये गुफ्तगु एक दो चार दिन चल रही थी कि मक्का मुकरमा से खदीस इब्न शुरैक ने खत लिखा और इसी तरह इब्न अब्दियाब ने खत लिखा और उसने कहा कि एक आदमी भाग के चला गया है, हमारा आदमी है, औसत का भी नाम आता है कि वो आए और उन्होंने कहा कि हमारा आदमी ये खत है, आप इसे पढ़ लें और आप वापिस भेजे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो आदमी जो आए थे उत्बा रजी अल्लाह के हवाले कर दिया और आपने फरमा उत्बा जाओ उनके साथ और उन्होंने देखते देखते रस्सियों में बांधा उत्बा रजी अल्लाह को और घसीट के भेजे। उत्बा रजी अल्लाह रोते, सहाबा किराम रजी अल्लाह कहते हैं इतना दर्द अंगेज मंजर था कि काफी इस्लाम कबूल करके आ रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पना नहीं दे रहे। सैयदना उमर रजी अल्लाह कहते हैं मैंने अबू बसीर के पास गया और मैंने कहा अंत रजुल व उमर रजुल, तुम भी मार दो वो भी मारते हैं, हम आपस सही में तुम्हारे पास तलवार भी है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौके में कहते हैं बस मैं एक जुमला करके कह के अलग हो गया। इसका मतलब जो था उमर रजी अल्लाह का वो भी समझ गए अबू बसीर रजी अल्लाह। और जहां ये आज सैयदना अली रजी अल्लाह के नाम से मस्जिद है बीर अली, इस पर पहुंचे उन्होंने कौन दिया दस्तरखान बिछाया, खाना खाया और खाने के दौरान अबू बसीर उमर रजी अल्लाह ने एक काफिर से कहा कि तुम्हारी तलवार बड़ी अच्छी है। वो आ गया तरंग में और उसने अपनी तलवार निकाली और उसने कहा इसकी काट अच्छे अच्छे लोगों को सबक सिखाती है, ऐसी जबरदस्त है। उन्होंने कहा वाकई बहुत शानदार है, तुम दो मुझे मैं भी इसे दे दूं। उसे ख्याल भी शायद ना होगा, उसने दे दी और उत्पाद सिरदा तलवार लेके पहला हाथ जो मारा उसकी तरफ गई, दूसरा आता और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा और कहा जिसको आपने भेजा था ये मशहूर हो गया मुझे। आपने फरमाया मैंने अपना मुआहदा पूरा किया और मैंने तुम्हारे साथ कोई गलत बात नहीं की, तुम भी वापस जाओ और इसको भी ले जाओ। उसके बाद उत्पाद सिरदा पहुंचे और मस्जिद नबवी में देख के दोबारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वैलु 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 ही मिसहर व हरबिन फरमाया कि इमाम अरे ये तो जंग छेड़ने वाला है, ये तो लड़ाई करा कर रहेगा। ये जो फरमाया कि इमाम अरे, अरबों में ऐसे जुमले इस्तेमाल किए जाते थे किसी की तारीफ के लिए, लेकिन जुमला है जैसे हमारे यहाँ कदीम हिंदी में कहते शोदा, तो शोदा बवाना पुखा तो शोदा बवाना अच्छा भी है, जो बेचारा मिस्कीन गरीब इस शोदे के पास गया यानी बहुत ही गरीब है और शोदे और दिल्ली के मतलब के बहुत ही बुरे आदमी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी माना में फरमाया कि बैतुल में इसकी माँ बने मिस्कार और हरबिन, ये तो अब जंग कराएगा, ये तो अब लड़ाए। और उन्होंने कहा था कि रसूल मैं हाजिर हूं तुम्हारा, मैं बिल्कुल तुम्हें नहीं रख सकता, हम मुआहदे में। और अबू बसीर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं दूसरा जुमला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो कान अलू का कोई इसकी ऊपर कोई इसका मददगार होता, बस ये समझा दिया कि और तो हमारे मददगार हो जाएंगे। उन्होंने जब देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा मक्का वालों के हवाले कर देंगे और भाग के उन्होंने बता दी शाम की तरफ जो रास्ता जाता था वहां एक जगह जाकर ठहर गए। और फिर जब वो ठहरे हैं तो इधर से अबू जंतर रजी अल्लाह जिन्हें वापस भेजा था सुहेल इब्न अमर के बेटे, वो भाग के वहां पहुंचे। फिर तीसरा फिर चौथा, अब मक्का में जो मुसलमान होता था बजाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उधर चला जाता था। और कुरैश ने शाम की तिजारत के लिए जब अपने काफले भेजने शुरू किए रास्ते रोकने शुरू कर दिए, इतनी सूरत हाल बिगड़ी कि एक साल के अंदर अंदर सुफयान रजी अल्लाह ने लिख कर भेजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि अल्लाह का वास्ता है और हम और हमारी और आपकी जो रिश्तेदारी है ना अल्लाह का वास्ता है और इस रिश्तेदारी के सदके हम पर रहम करें, हम इस मुआहदे की शिप को कैंसिल करते हैं, जो भी आपके पास मदीना मुनव्वरा में आए उसे रखें और इनको भी बुला लें। सैयदना उमर रजी अल्लाह कहते हैं फिर मुझे समझ आई
ये मुआयदा और ये फतह है इसकी बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत लिखवाया और आपने कहा मुबसीर तुम सब लोग मेरे पास मदीना मुनव्वरा में आ जाओ और सहाबा रज़ी अल्लाह जो वाजिमत है वो कहते हैं कि अजीब बात हुई अबू जंदर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत पहुंचा और अबू बसीर उत्बा रज़ी अल्लाह की मोहब्बत और खुशी से बुरा हाल था और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत पढ़ा और गिरे और भी इंतकाल हो गया और दस्ते मुबारक में खत था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और अबू जंदर रज़ी अल्लाह ने उनकी कब्र वहां सहाबा रज़ी अल्लाह जनाजा पढ़ के बनाई और उसके साथ ही उन्होंने वहां मस्जिद बनाई। ये जो हर जगह कब्रिस्तान किसी बड़ी शख्सियत की कब्र के साथ मस्जिद आपको मिलती है ये पहला वाकया हुआ इस्लाम में और यहीं से सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ने जो है इस तरीके का आगाज किया था और ये पहुंच गए सारे के सारे वहां और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब औरतें हिजरत करके आना शुरू की जैसे मदसी अल्लाह की दो बीवियां थी उन्होंने तलाक दे दी क्योंकि मुशरिकीन की के साथ अब निकाह हराम हो गया। और तुमने देखा इस मुआहदे में ये जो काफिर थे उनके दिल में गैरत आई और गैरत की भी दो किस्में हो गई। अल्लाह ने फौरन फरमाया हुयत जाहिलिया जहालत की गैरत। जहालत की गैरत क्या है? जहालत की गैरत ये क्यों लिखा है बिस्मिल्लाह बार बार रहमान रहीम क्यों लिखा है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों ये लिखा है क्यों ये लिखा है ये सब बातें ऐसी हैं आदमी अपने गुस्से पे काबू नहीं पा सकता और नागवार सूरत हाल बर्दाश्त नहीं कर सकता और मामले की हिकमत और तय तक नहीं पहुंच सकता वो वक्ती तौर पर जिस गुस्से का इजहार करता है वो ही करता है। अल्लाह ने कहा ये है सारी चीजें हमीयत जाहिलिया ये जहालत की है। आप देखे लोग ये कर होगा तुम्हें इस बात की पे नहीं रहे तुम दुकान देना सब की सब बातें करने वाले मर गए और अल्लाह ने कहा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सहाब भले पाए। अल्लाह ने कहा जब वो ऐसी धमकी आमेज और तौहीन आमेज बातें कर रहे थे ये उनकी जहालत की गैरत थी जो उनके दिल में इसलिए ये गुस्सा ये तौहीन ये अपनी शराइत हर एक पे इसरार और मनवाना खुदा ने क्या कहा है हमीयत जाहिलिया ये जहालत की गैरत है। अनजल अल्लाह सकीनत अला रसूले अल्लाह कहता है मैंने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सुकून नाज़िल किया नतीजा ये कि सब ठंडे मिजाज के हो गए और बनू अल्लाह कहते हैं और हमने ईमान वालों पे भी सुकून नाज़िल किया सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम पे और खुदा ने क्या तारीफ इन लोगों की है। अल्लाह ने फरमाया कि देखो वाज़मम कलिमत तक्वा और अल्लाह ने इन्हें तक्वा सिखाया जहालत का जवाब तक्वा से गुस्से का जवाब बड़े नरमदिली से इल्म से बर्दाश्त से ऐसे थोड़े हैं कि जैसे मुखातब में किसी में जाहिलियत जाहिलिया है तो उसके मुकाबले इंसान भी उससे लड़ पड़े हमेशा झंडा इंसान जिसका आखिर में धब्बा फटा होती है नतीजा इसका क्या निकला। अल्लाह कहता है सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह लड़ाई से बाज रहे नहीं जवाब दिया काफिरों को अलज़मम कलिमत तक्वा और अल्लाह ने उन्हें तक्वा सिखाया और तारीफ में क्या जुमला कहा कानून पक्का भी हा सहाबा रज़ी अल्लाह की जमात इस काबिल उनकी इतनी अच्छी तरबियत हुई थी अल्लाह ने कहा इनका हक बनता है कि हमने तक्वा की तालीम इनका हक बनता है कि सही लोग इसके जो सहाबा रज़ी अल्लाह में तकदीब करते हैं ना वो कुरान की आयत से क्यों काबिल हो जाते हैं कि अल्लाह कहता है काम मुहक्कत ही हा हक इनका हक बनता था कि ये सच्चाई में कायम है इनको पता नसीब हो ये इसके अहद है कि हम इनके साथ इनको इनको अच्छी राह दिखाएं। इतना बड़ा मुकाम हुआ
कि हातिम रज़ी अल्लाह जो बदरी थे उन्होंने किसी को कह दिया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदैबिया में जब बैठ की तो आपने कहा अल्लाह की कसम इस दरख्त के नीचे जिसने भी मेरे हाथ पे बैठ की है ना वो जहन्नम में नहीं जाए। हातिम रज़ी अल्लाह ने किसी को गुस्से में कह दिया तो जहन्नमी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा गलत बात करते इन्नहु शाहिद बदर है, ये बदर में भी मेरे साथ था, हुदैबिया भी मेरे ही साथ, बिल्कुल जहन्नम नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे उठना शुरू होंगे हो जाएगा और मैं शरीर जिस तरह तुम गंदम का आटा छानते हो पूरा बाकी रह जाता है, जिस तरह जौ को पीसते हो उसके तिनके बाकी रह जाते हैं, उसके बाद दुनिया में ऐसी बेकार लोग आ जाएंगे बे खुदा को कोई परवाह नहीं होगी कि मरते हैं तो मरे जीते हैं तो जीते। ऐसे उठे इतना इन लोगों का एहतराम इनका अदब इनका ताल्लुक था। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आए हैं और सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु घर से निकले, जब वो अमीरुल मोमिनीन थे तो बाजार आखिर जायजा देखे क्या हो रहा है, तो जा रहे थे एक लड़की ने उन्हें रोका और उसने कहा अमीरुल मोमिनीन मेरे शौक का इंतकाल हो गया और ना हमारे पास कोई खेती है क्या हम उस पर काम करें, ना बकरी के पाए हैं कि मैं अपने बच्चों को उनका शोरबा पिलाऊं, ना दूध वाले जानवर हैं कि मैं कोई कारोबार करूं, हम सब मर जाएंगे, मैं आपकी औलाद मर जाएंगे, हम इतने इतने भूख के सताए हुए। और उसने कहा मैं फिफाती इमा की बेटी हूं। हजरत से अल्लाह ने कहा तुमने बहुत गरीब के नसब की बात की, तुम्हारा बाप फिफाती नहीं माते, उनका बिल्कुल फिफाती नहीं माते। सैयदना उमर से अल्लाह का बेटी यहां ठहरो मैं आता हूं। लोग कहते हैं वो घर गए, सही बुखारी में आया है दो बड़े मजबूत ऊंट हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने खुलवाए और खोलने के बाद उसपे गंदम सामान रखा, फिर उसपे कपड़े रखे, फिर उसपे पैसे रखे और दो ऊंट खुद लेकर गए और कहा बेटी ये ले जाओ घर में और इसके खत्म होने से पहले पहले मैं और चीजें दे, फरमाया तुम्हारी जिम्मेदारी तुम ले जाओ। तो किसी ने कहा मेरे मोमिनीन आपने बहुत ज्यादा माली से दे दिया, कहेंगे तुम जानते हो कि आप इतने ही मां को वो हुदैबिया में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काबिल में बैठ गए, ये उसकी बेटी। ये जो बड़े लोग रिश्तों का एहतराम करते हैं ना कि उसका भाई है ये उसकी बेटी ये उसका बेटा ये फलां का पोता है ये शरीयत है, बड़ा मजाक उड़ाते हैं लोगों का कि फिर क्या करें यार आपने क्या करना है और क्या नहीं करना। इस्लाम का ये रसूल सैयदना उमर रज़ी अल्लाह से फिर किसी ने कहा कि आपने इस लड़की को बहुत ज्यादा दे दिया, आपने कहा तुम जानते नहीं इसके वाले और इसके भाई के साथ एक जगह काफिरों का मुहासरा करना था, डेढ़ महीने तक हमारे मुहासरे में और फिर जो गनीमत का माल आया था तो उसके वालिद ने मैंने और उसके भाई तीनों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने के मुताबिक तकसीम किया था। ये बड़े अंजुमन तरक्की उर्दू जो कराची में कायम हुई बाबा उर्दू मौलाना अब्दुल हक सारे दफ्तर पे काम काज शाम को भागे चले जा रहे हैं कराची का एक अस्पताल, बात है सन 54-55 की, फिर उस आदमी को देखने जा रहे हैं, फिर से खाना पहुंचाने जा रहे हैं, ये हो रहा है। किसी ने कहा और ना क्या हो गया, ये रोज उसको देखने जाते हैं, रोज साथी के पास जाते हैं, वो गरीब है माना सब कुछ है, किसी और को कहिए आप इस शख्सियत के लिए मुनासिब थी। उसे कहने लगे कि तुम इस आदमी को नहीं जानते, इन्होंने सर सैयद की आंखें देखी, इन्होंने सर सैयद को देखा है, इनकी आंखों ने उस हस्ती को देखा है, इसलिए इनकी कदर नहीं, ये ताल्लुक है, ये मोहब्बत है, ये मुआशरे में अदब और एहतराम की रिवायात है और इसकी असल वो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह हैं जिन्होंने कहा कि अच्छा ये लड़की खफाफ इमाम रज़ी अल्लाह की बेटी है और खुद घर से जाकर सारी चीजें लाए और उन्हें दी, ये हुदैबिया का हिस्सा था। सीरत तैयबा में भी आता है
सैयदना बकर सिद्दीक का किरदार इसके बाद भी है। इससे पहले भी एक वाकया पेश आया था जो उनका उनके खालादाद भाई इस्तिमिस्ता का उनकी साहबजादी सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सब का था। इंशाल्लाह।